अस्सलाम वालेकुम जी। मैं अपने फार्म पे मौजूद हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ हमारे गांव का खानेवाल का आज का मौसम। अल्हम्दुलिल्लाह आज का मौसम बहुत ही सुहाना और प्यारा है। आप देख सकते हैं कि मौसम की सूरत हाल ये सुबह सुबह 8 बजे का टाइम है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही प्यारा मौसम है। और मैं आपको अंदर से फार्म का विज़िट भी करवाता हूँ, चूज़े भी दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं चूज़े भी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अपने दाना पानी कर रहे हैं, फ्रेश है।